नमस्कार दोस्तों, मैं प्रियंका। मेरा चैनल किचन का खाना में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे घर के कुछ ही सामानों से एक बहुत ही असरदार काढ़ा, जो कि सर्दी, खांसी, बुखार और शरीर दर्द के लिए बहुत ही असरदार साबित होगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको इस रेसिपी का लिस्ट लास्ट में मिल जाएगा। तो चलिए बिना टाइम पास किए शुरू करते हैं वीडियो। काढ़ा बनाने के लिए हम यहाँ पर लेंगे एक पैन और पैन पर डालेंगे आधा छोटा चम्मच मेथी के दाने और हम इसे मीडियम फ्लेम पर गोल्डन ब्राउन होते तक भूनेंगे। तो ये गोल्डन ब्राउन हो गया है, तो हम गैस ऑफ कर देते हैं और हम यहाँ पर लेंगे एक कुटनी और हम इसमें डालेंगे 7 पीस काली मिर्च और 5 पीस लौंग और आधा चम्मच रोस्ट किया हुआ मेथी का दाना और हम इसे अच्छे से कूट लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ये अच्छे से कूट चुका है। तो हम इसमें डालेंगे 1 इंच अदरक और 8-10 तुलसी के पत्ते और 5-6 भुई नीम के पत्ते और हम इसे भी अच्छे से कूट लेते हैं। और आप देख सकते हैं ये अच्छे से कूट चुका है। तो हम यहाँ पर लेंगे एक बर्तन में 1 गिलास पानी और हम इसमें डालेंगे जो हम कूट कर रखे हैं वो सब। और हम इसे ढककर मीडियम फ्लेम पर 5 मिनट पकाएंगे। और आप इसे बीच बीच में चेक भी कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं हम जितना पानी डाले थे उसका 1/4 भाग पानी बचा है। तो हम इसे छान लेते हैं और आप इसे गुनगुना पी जाएं। और अगर आपको इसका टेस्ट अच्छा ना लगे तो आप इसमें छोटा सा गुड़ भी डाल सकते हैं। तो हमारा सर्दी, खांसी, बुखार और शरीर दर्द का असरदार काढ़ा बनकर तैयार है और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और कमेंट पर ज़रूर बताएं कि आपका काढ़ा कैसे बना और आपके लिए काढ़ा हेल्पफुल रहा या नहीं। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। और हाँ दोस्तों, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।